डालते हैं आज की सुर्खियों पर। 5 सितंबर शिक्षक दिवस के दिन 5 मिनट तक देश के युवाओं ने ताली और थाली बजाकर अपना विरोध दर्ज कराया। हमारे संवाददाता फिरोज खान से मिली जानकारी के अनुसार देश के विभिन्न शहरों से बेरोजगारी के खिलाफ सरकार तक अपनी बात पहुंचाने के लिए देश के प्रधानमंत्री द्वारा प्रयोग किया गया फार्मूला ताली और थाली बजाकर अपनी बात सरकार तक पहुंचाने की कोशिश की गई। राजनीति अड्डा के आह्वान पर देश के बेरोजगार युवाओं की प्रतिक्रिया आई सामने। देश में बेरोजगार युवाओं की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, जिससे बेरोजगार युवाओं में सरकार के खिलाफ रोष बढ़ता जा रहा है। नमस्कार मित्रों, आज मैं आपके सामने इसलिए आया हूँ कि छात्रों की जो दुर्दशा है और बेरोजगारी जिस तरह से बढ़ रही है, तमाम जितनी भी सरकारी संस्थाओं के रोजगार के जो परीक्षाएं हैं, चाहे वो एसएससी हो गया, चाहे वो रेलवे का एनटीपीसी हो गया, ग्रुप डी की परीक्षाएं और विभिन्न स्टेट लेवल की परीक्षाएं, सारे का जो प्रक्रम है वो पूरी तरह से ध्वस्त हो चुका है। 3-3 साल छात्र जो है वो इंतज़ार कर रहा है कि कब इसका प्रोसेस जो है प्रक्रिया पूरी होगी, और 5-5 करोड़ आवेदन आ रहे हैं और टेंडर तक नहीं निकाला जा रहा है रेलवे द्वारा कि किस फर्म द्वारा परीक्षाएं कराई जाएंगी। तो इस परिस्थिति में जिस तरह जनता कर्फ्यू में लोगों ने थाली बजाई, ताली बजाई, उसी तरह छात्र जो है, जो बेरोजगार छात्र है, इन भर्तियों के जो आवेदनकर्ता हैं वो जो हैं परेशान हैं। आज उनको ताली बजानी पड़ रही है। तो जो युवा है वो रोजगार मांग रहा है सरकार से। देश दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए फास्ट न्यूज।